हेलो गाइस, होम इलेक्ट्रॉनिक्स की और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सबके लिए और एक स्पीकर लेकर के आया हूं जो कि 5 इंची का है। अभी 5 इंची का स्पीकर ही क्यों, तो वो आपको आगे आगे पता चलेगा वीडियो में। तो पहले जो है मैं अनबॉक्सिंग कर लेता हूं। और ये स्पीकर मैंने मंगवाया है इलेक्ट्रॉनिक स्पाइस से। ये मून वॉइस का स्पीकर है। तो ये खुल रहा है हमारा स्पीकर। तो ये नीचे में जो है और एक बॉक्स है, और ये देखिए बबल रैप में जो है ये रैप किया गया है इसको। तो इसको मैं निकाल लेता हूँ पहले फटाफट से। वैसे ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा आपका मैं, छोटा सा स्पीकर है, छोटा वीडियो भी रहेगा। तो जब तक मैं अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ तब तक आप लोग जो है लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर ही दीजिए। तो यहाँ पे बॉक्स के अंदर और एक बॉक्स, अभी क्या इसके अंदर और एक बॉक्स होगा पता नहीं मुझे। तो मैं इसको काट लेता हूँ इस डक्ट टेप को। तो ये निकल गया, ये बहुत टाइट लगा हुआ है, इसको काट लेते हैं हम। सो गाइस, ये है मून वॉइस 5 इंच फुल रेंज स्पीकर या बूफर, पता नहीं, मैंने देखा नहीं इतनी ध्यान से। खैर हमें क्या, हमें तो बस मिट निकालना है इसमें से। तो ये आप देख सकते हो येलो कोन के साथ में, और पीछे लिखा हुआ है मून वॉइस 4 ohms इम्पीडेंस 50 वाट। और यहाँ पे जो डेट है उसको चेंज किया, यहाँ पे 2022 लिख दिया है, पहले कुछ और ही लिखा हुआ था। और ये प्लस माइनस सही है, कोई बात नहीं। हमें तो सिर्फ जो है मिट निकालना है इसके अंदर से। तो अभी जो है मैं आपको थोड़ा बहुत इसका साउंड सुना देता हूँ कि कैसा चिल्लाती है ये, क्योंकि बेस तो खैर निकलेगा ही नहीं, पता नहीं। सो गाइस, अभी जो है मैं आपको थोड़ा सा इसका साउंड कैसा है वो सुना दे रहा हूँ। वैसे यहाँ पे पीछे लिखा हुआ है 50 वाट, लेकिन ये 50 वाट का है नहीं। इतनी सी मैग्नेट जो है 50 वाट का लोड नहीं ले सकती। खैर कोई बात नहीं। तो अभी आप लोग ये सोच रहे होंगे कि इसको मैंने क्यों लिया। तो गाइस एक मतलब कि एक सेटअप बन रहा है जहाँ पे मिट के लिए मुझे एक स्पीकर चाहिए था, लेकिन जो ओनर है उसका जो बजट है वो बहुत ज़्यादा कम है। तो उस हिसाब से मुझे जो है सेटअप बनाना पड़ रहा है। तो मुझे एक 5 इंची के लिए मिट चाहिए था, 5 इंची स्पीकर में। तो जो सबसे कम प्राइस में है वो यही दे रहे थे मुझे, मून वॉइस, और कोई भी कंपनी नहीं दे रही है 5 इंची में इतने कम प्राइस में। इसका जो प्राइस है वो शिपिंग चार्ज मिला के 228 रुपये है। तो ज़्यादा नहीं है, अपने बजट के अंदर में ही आ गया जो। और इसको जो है मैं सिर्फ मिट के लिए यूज़ करूँगा, तो ऐसा खास जो है मुझे बेस की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको थोड़ा इसका सुना देता हूँ कैसा बजता है ये। वैसे गाइस यहाँ पे प्लस माइनस लिखा तो हुआ है, ये आप देख सकते हो, लेकिन ये उल्टा है। मतलब कि ये देखिए यहाँ पे जो है प्लस है, लेकिन ये माइनस है, ये प्लस है। अभी ये क्या ही किया इन लोगों ने मुझे नहीं पता, लेकिन ये सही नहीं है, तो मैंने आपको बता दिया। Free music, please. ঠিক আছে, বুঝতে পারছি।
तो गाइस ये था इसका साउंड। अभी 250 रुपये में और क्या लोगे भाई। तो गाइस सही है, इसका मिड अच्छा लगा और मिड के लिए ही जो है मुझे एक स्पीकर चाहिए था। तो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।